फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम TIP35C बोर्ड का आपको साउंड टेस्ट करके दिखाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये मेरे पास बोर्ड है, ये क्लास B का बोर्ड है और ये इसके कुछ पीस मेरे पास अवेलेबल हैं। तो अगर आपको कोई इंटरेस्टेड हो तो ले सकता है। कमेंट्स में बता दीजिएगा, मैं आपको इसकी डिटेल दे दूँगा। ये TDI 8954 420 वाट का मोनो एम्प है। ट्राइड एंड टेस्टेड बोर्ड है ये। तो आप में अगर किसी को चाहिए तो ये आप ले सकते हैं और प्राइस इसका काफ़ी रीजनेबल प्राइस है। इस प्राइस में आपको कहीं नहीं मिलेगा। अमेजोन, फ्लिपकार्ट या कहीं से भी देख सकते हैं आप। तो ये मेरे पास आपको मिल जाएगा, कुछ पीस भी पड़े हैं इसके। तो ये बोर्ड है TIP35C, इसी का हम टेस्ट करेंगे। और ये मैंने बिल्ड किया था और इसकी बेस देखकर मुझे लगा कि आपको साथ इसको शेयर करना चाहिए। बहुत ही ज़बरदस्त बेस है इसकी। और इस सबवूफर भी करेंगे, 10 इंच का सबवूफर है ये और ये ब्रांडेड सबवूफर है। तो इसी पे इसका टेस्ट करेंगे। और ये मैंने जो बनाया है SP इलेक्ट्रॉनिक्स वाले PCB से है, TIP35C के। इसमें 2 ट्रांजिस्टर हैं और ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर है इधर, और ये इंडक्टर लगाया हुआ है। ये प्रीसेट आप देख रहे हैं, ये बाइसिंग एडजस्ट के लिए है। इधर ऑडियो इनपुट है और ये चलता है 24024, 5 से 8 एम्पीयर तक आप इसको चला सकते हैं और बहुत बढ़िया आउटपुट है इसका। ये TIP35C के अलावा भी आप इसको 280 1220 में लगा सकते हैं और 3055 से 3073 में लगा सकते हैं। और NGW 0281 को भी ये सपोर्ट करता है और बहुत अच्छी बेस है इसकी। अगर आपको बेस्ट आउटपुट चाहिए इस बोर्ड में से तो इस तरह का ये प्रॉब्लम लगाएं। ये 45 या 32 कोई भी हो सकता है। और ये DC सप्लाई पे काम करता है, डबल सप्लाई पे। तो मैंने 24 लगाया हुआ है सप्लाई पे और ये सप्लाई इस प्रीएम्प के लिए है। और मोसफेट से अगर इसका कंपेरिजन करें तो मोसफेट जितनी बेस तो इसमें नहीं है। मोसफेट ज़्यादा अच्छा होता है लो फ्रिक्वेंसी के लिए, इसमें लो बेस है लेकिन इतना नहीं है जितना कि मोसफेट में होता है। चलिए अब करते हैं इसका साउंड टेस्ट, कैसी आवाज़ है इसकी। फ्रेंड देख सकते हैं आप, इतना हैवी बेस है इसमें। जो भी यहाँ पे बोर्ड रखे हुए हैं ये टेबल पे, ये इसकी आवाज़ है। और इतना हैवी बेस है इसके अंदर कि ये सबको हिला दे रहा है। देखिए मैं बेस बढ़ाऊंगा, पहले वॉल्यूम बढ़ाऊंगा। तो मैं इसको नीचे रख लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ साउंड इसका। तो इस बोर्ड को आप किसी ट्रांजिस्टर के साथ बना सकते हैं, बहुत अच्छी आउटपुट मिलेगी आपको। और आप बताना आपको कैसा लगा आउटपुट इसका। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।